जैसा कि मैंने कल शाम को ट्वीट करके बताया था कि आज एक बहुत ही सनसनीखेज खबर मैं आप सबके सामने रखने वाली हूँ तो मैं सभी मीडिया के साथियों से देश भर के लोगों को ये बताना चाहती हूँ कि भारतीय जनता पार्टी ने मेरे एक बहुत व्यक्तिगत करीबी व्यक्ति के माध्यम से मुझे भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करने के लिए अप्रोच किया मुझे यह कहा गया कि या तो मैं भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर लू अपना पॉलिटिकल करियर बचा लू अपना पॉलिटिकल करियर बढ़ा लू और अगर भारतीय जनता पार्टी नहीं ज्वाइन करी तो आने वाले एक महीने में ईडी द्वारा मुझे गिरफ्तार कर लिया जाएगा ये एक मेरे बहुत करीबी व्यक्ति के माध्यम से मुझे बताया गया उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और भारतीय जनता पार्टी ने अपना मन बना लिया है कि आम आदमी पार्टी को और उसके सभी नेताओं को अब वो कुचलना चाहते हैं खत्म करना चाहते हैं पहले उन्होंने आम आदमी पार्टी के सारे शीर्ष नेतृत्व को अरेस्ट करके जेल में डाल दिया पहले सत्येंद्र जैन जी की गिरफ्तारी हुई फिर मनीष सिसोदिया जी की गिरफ्तारी हुई फिर संजय सिंह जी की गिरफ्तारी हुई और अब दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी को भी गिरफ्तार कर लिया गया है अब भारतीय जनता पार्टी का यह इरादा है कि आने वाले दो महीने में लोकसभा चुनाव से पहले वो आम आदमी पार्टी के चार और नेताओं को गिरफ्तार करने वाले हैं वो मुझे गिरफ्तार करेंगे वो सौरभ भारद्वाज को गिरफ्तार करेंगे वो दुर्गेश पाठक को गिरफ्तार करेंगे और वो राघव चड्ढा को गिरफ्तार करेंगे भारतीय जनता पार्टी ने यह उम्मीद करी थी कि के अरविंद केजरीवाल जी की गिरफ्तारी के बाद आम आदमी पार्टी बिखर जाएगी आम आदमी पार्टी टूट जाएगी आम आदमी पार्टी का मोराल डाउन हो जाएगा क्योंकि आम आदमी पार्टी का अब सारी सीनियर लीडरशिप जेल में है हिरासत में है लेकिन संडे की रामलीला मैदान की रैली के बाद जहां पे दिल्ली भर और देश भर से लाखों लोग आए पिछले दस दिन से आम आदमी पार्टी के सड़क पर चल रहे संघर्ष के बाद अब भारतीय जनता पार्टी को लगता है कि आम आदमी पार्टी के टॉप चार लीडर्स को गिरफ्तार करना काफी नहीं था अब आने वाले समय में अगले बड़े चार नेताओं को जेल में डाला जाएगा मुझे जेल में डाला जाएगा सौरभ भारद्वाज को जेल में डाला जाएगा दुर्गेश पाठक को जेल में डाला जाएगा और राघव चड्डा को जेल में डाला जाएगा मुझे यह बताया गया कि आने वाले कुछ ही दिनों में मेरे पर्सनल रेजिडेंस पे ईडी की रेड होगी ना सिर्फ मेरे घर में ईडी की रेड होगी मेरे रिश्तेदारों मेरे परिवार वालों के घर में रेड होगी उसके बाद हम सब लोगों को समन्स भेजे जाएंगे और समन्स के कुछ ही समय बाद हमें गिरफ्तार किया जाएगा मैं आज इस मंच के माध्यम से आप सभी के चैनल्स के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी को यह बताना चाहती हूं कि हम आपकी धमकियों से डरने वाले नहीं हैं हम अरविंद केजरीवाल के सिपाही हैं हम भगत सिंह के चेले हैं जब तक आम आदमी पार्टी के हर नेता हर विधायक हर कार्यकर्ता में आखिरी सांस तक बची है तो हम अरविंद केजरीवाल जी के नेतृत्व में इस देश को बचाने के लिए इस देश के संविधान को बचाने के लिए इस देश के लोगों को एक बेहतर जिंदगी देने के लिए काम करते रहेंगे आप चाहे एक एक आदमी को उठा के जेल में डाल दो आप चाहे एक एक विधायक को उठा के जेल में डाल दो आप चाहे एक एक कार्यकर्ता को उठा के जेल में डालो आप हर व्यक्ति जिसको आप जेल में डालोगे उसकी जगह दसों और लोग अरविंद केजरीवाल जी की इस लड़ाई को लड़ने के लिए सामने आएंगे और आपको हरा के रहेंगे ज्वेलर्स मैनीश एंड सॉन्स ज्वेलर्स नोतून रूपे नोतून शाजे কাচরাপাড়ায় এক্সক্লুসিভ অলংকার ডিজাইন ও ভরপুর কালেকশনের সম্ভার নিয়ে বি ড্যাশ অ্যান্ড সন্স জুয়েলার্স নতুন রূপে নতুন সাজে বালাজি মোবাইল প্লাজা কাচরাপাড়া স্টেশন রোড কেজিআর পথ একেবারে গান্ধী বলে কাছে কাছরাপাড়া উত্তর চব্বিশ পরগনা মোবাইল ফোনে যোগাযোগ সেভেন ডাবলু জিরো থ্রি সেভেন সিক্স থ্রি টু নাইন এবং এইট ফাইভ মোবাইল প্লাজাতে পাবেন স্যামসং নোকিয়া ওপো ভিভো রেডমি রিয়েলমি এবং রিলায়েন্স জিও ইত্যাদি ব্র্যান্ডেড মোবাইল ফোন এছাড়া মোবাইলের যাবতীয় এক্সেসারিজ বালাজি মোবাইল প্লাজা বালাজি মোবাইল প্লাজা বালাজি মোবাইল প্লাজা কিরে তোদের হলো ん <music> নতুন স্বপ্নে নতুন করে সেজ বিমল শাড়ি সেন্টার পারা